एक गांव में रामू नाम का गरीब किसान रहता था। उसके पास एक ही मुर्गी थी जो हर दिन एक अंडा देती थी। रामू उससे बहुत प्यार करता था। एक दिन उसे पता चला कि मुर्गी बोल सकती है। मुर्गी बोली, अगर तुम मुझे आज़ाद कर दोगे तो मैं तुम्हें सोने का अंडा दूंगी। लालच में रामू ने मुर्गी को आज़ाद किया। अगले दिन वो मुर्गी राजा के महल में उड़ गई और वहां रोज सोने के अंडे देने लगी। रामू खाली हाथ रह गया। ट्विस्ट ये था, मुर्गी असल में जादुई परी थी जो इंसानों की लालच परखती थी।